अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर, आप देख रहे हैं होम्यो हेल्थ केयर। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है, जो वीडियो है, वो कफ़ के बारे में, खांसी के बारे में है। ख़ास कर ये जो मौसम चल रहा है सर्दियों का, इसमें खांसी, नज़ला ज़ुकाम और बुखार के बहुत ज़्यादा मरीज़ आते हैं। और ये नज़ला ज़ुकाम बुखार तो ठीक हो जाता है, मगर खांसी जो है वो बाकी रह जाती है और मेडिसिन खाने के बावजूद वो जान नहीं छोड़ती और लंबे अरसे तक मरीज़ को, ख़ास कर बच्चों में और बूढ़ों में, ये बहुत ज़्यादा तंग करती है, डिस्टर्ब करती है। खांसी की वजह दरअसल हवा की जो नालियां हैं, सांस लेने वाली लुआबदार झिल्ली उसके अंदर जो होती है, उसके अंदर सोजिश पैदा हो जाती है और इन्फेक्शन हो जाती है, और जिसकी वजह से सांस लेते हुए या बात करते हुए अमूमन आम तौर पर देखा है कि ऐसे मरीज़ जिनको खांसी की, शदीद खांसी की शिकायत होती है, वो बात भी सही तरह से नहीं कर सकते और बात करते हुए उनको शदीद खांसी आती है। और ये जो खांसी है कुछ अर्सा तक रहती है और फिर खुद ब खुद भी ठीक हो जाती है बाज़ औक़ात। लेकिन अगर बदपरहेज़ी की जाए, ठंडा गर्म को खाने में तवज्जो ना दी जाए और ठंडे और गर्म मौसम का भी ख्याल ना रखा जाए कि गर्म कमरे से उठ के अचानक ठंड में या बाहर सर्दी वाले माहौल में जाया जाए, या चाय पीने के बाद ठंडा पानी या आइसक्रीम वगैरह खा ली जाए, और या फिर ऐसी ग़िज़ाएँ इस्तेमाल की जाए जिनसे आपको रेशा बनना या बलगम बनने के इम्कानात ज़्यादा हों। जब खांसी भी आपको हल्की फुल्की हो, नज़ला ज़ुकाम भी हो के हटा हो, और फिर आप इन चीज़ों का ख्याल ना रखें और मेडिकेशन भी प्रॉपर ना करें, तो फिर ये खांसी जो है ये काफ़ी अर्से तक का टाइम ले जाती है। जो सर्दियों में खांसी होती है आम तौर पर उसको विंटर कफ भी कहा जाता है। उसमें मौसम सरमा के आगाज़ में ही ये शुरू हो जाती है। सर्दी जब अचानक से एकदम ज़्यादा पड़ना शुरू होती है, तो ये बच्चों में चेस्ट इन्फेक्शन होता है। चेस्ट इन्फेक्शन के साथ नज़ला ज़ुकाम बुखार भी उनको होता है, और फिर जब वो उसकी मेडिसिन लेते हैं, नज़ला ज़ुकाम बुखार ठीक हो जाता है, चेस्ट इन्फेक्शन भी कदरे कंट्रोल हो जाता है, कम हो जाता है। मगर बाद में ये जो खांसी है ये काफ़ी लंबे अरसे तक चलती रहती है। और अगर आपने अच्छी मेडिसिन ली है या अच्छी दवा वो बच्चे को खिलाया है अच्छी दवा को, तो ये कुछ अरसे के बाद, कुछ दिनों के बाद खुद ब खुद भी ठीक हो जाती है। मगर अक्सर देखने में आया कि इस खांसी का एक अलहदा से फिर इलाज करना पड़ता है और दवाई देना पड़ती है, ख़ुसूसन सर्दियों के मौसम में। हाँ, अगर आप बच्चे को अच्छे ग़िज़ा देते हैं, जैसे कि उबला हुआ अंडा है या शहद वगैरह उसको देते हैं, या अच्छी खुराक देते हैं, यखनी वगैरह देते हैं, सूप वगैरह देते हैं, तो फिर ये उससे जल्दी ठीक होने के इम्कानात हो जाते हैं, और ये बग़ैर मेडिसिन के भी बाज़ औक़ात अक्सर बल्कि ठीक हो जाती है। इसी तरह चलते हैं खुश्क खांसी की तरफ। ये एक किस्म की खांसी जो है, इसमें खाली खांसी मरीज़ करता रहता है, जिसमें रेशा वगैरह या बलगम वगैरह का इखराज नहीं होता, और बार बार वो खांसी करता है, और बाज़ औक़ात तो इतनी शदीद उसको खांसी आती है, ये खुश्क खांसी के उसका जो पेशाब वगैरह का इखराज भी खांसी करते हुए हो जाता है, और जो है उससे कंट्रोल नहीं होता। इतना शदीद इसका भी बाज़ औक़ात दौरा पड़ता है खुश्क खांसी का। और इसकी भी वजह जो है वो सांस की नालियाँ हैं, जिनमें सांस लेने में दिक्कत महसूस होती है। मरीज़ सही तरह से, अच्छी तरह से गहरा सांस नहीं ले सकता, और सांस लेते हुए भी उसको खांसी का अटैक हो जाता है। इसी तरह बलगमी खांसी जो है, इसमें जब भी मरीज़ खांसी करता है तो उसके साथ काफ़ी सारा बलगमी मवाद जो है वो मुंह से उसका इखराज करता है, नाक से भी बलगमी मवाद का इखराज होता है, गाढ़ा लेसदार रेशा जो है वो बाकसरत निकलता रहता है। अब इसके जो असबाब हैं वो बहुत सारे हैं। मुख्तलिफ़ कंडीशन में मुख्तलिफ़ इसके सबब होते हैं। एक जो मेन जो सबब है वो गर्दो गुबार, धुआं वगैरह का माहौल है, अगर वहाँ पे मरीज़ रहता है तो उससे ये हो सकता है। बहुत ज़्यादा ठंड में भी ये हो सकता है, सर्दी भी इसका एक सबब है, बहुत ज़्यादा सर्दी, या बाज़ लोग जो है सर्दियों के मौसम में अगर नहा लें और नहाने के बाद वो गर्म माहौल में ना बैठें, गर्म कमरे में ना बैठें,
और फिर बाहर ठंड में चले जाएं उसके बाद भी उन्हें ये हो सकता है। और अमराज कल्ब के जो मरीज़ हैं उन्हें भी ये हो सकता है, जो दिल की तकलीफ में अक्सर मुब्तला रहते हैं, और जिनको टीबी वगैरह की शिकायत है उनको भी ऐसा हो सकता है। सर्दियों में ये ख़ुसूसन बूढ़ों में और बच्चों में ये मर्ज़ ज़्यादा देखने में आता है। अब चलते हैं इलाज की तरफ। एकोनाइट जो है ये शुरू की खांसी के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, जो कि ठंडी और खुश्क हवा लगने की वजह से हो जाती है। उसमें रात को मरीज़ को ज़्यादा प्यास लगती है और साथ ही ज़्यादा बेचैनी भी होती है, तो ये एकोनाइट देने से ऐसी खांसी फ़ौरन ठीक हो जाती है। इसकी जो खुराक है वो 3x पोटेंसी में या 30 पोटेंसी में आप दे सकते हैं, दिन में 3 से 4 दफ़ा। तो इंशाअल्लाह ताला जो शुरू की खांसी है, एक्यूट कंडीशन है खांसी की, वो जो कि खुश्क है, बिल्कुल रेशा नहीं है उसमें आ रहा, तो ये एकोनाइट ही देने से कवर हो जाती है 30 पोटेंसी से। अब चलते हैं दूसरी मेडिसिन की तरफ। ऐसी खांसी जो खुश्क हो लेकिन रात के वक्त बहुत ज़्यादा होती है, छाती जो है वो घुटी हुई मरीज़ की मालूम होती है, खांसी की वजह से मरीज़ जो है वो सही तरह से सो नहीं सकता, उसकी नींद पूरी नहीं हो सकती, घबराहट भी होती है, बेचैनी भी होती है और प्यास भी लगती है, लेकिन मरीज़ अच्छी तरह से पानी सैर होकर नहीं पी सकता, थोड़ा थोड़ा उससे पानी पिया जाता है। तो ऐसे में आर्सेनिकम एल्बम 30 पोटेंसी में बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। हर 3 घंटे बाद अगर आप इसके 5 से 10 कतरे देते हैं तो ये बहुत जल्द रिकवर हो जाता है और मरीज़ की खांसी ठीक हो जाती है। अब चलते हैं ऐसी खांसी जिसमें गले में भी खराश मरीज़ को महसूस हो रही होती है और वो बात करते हुए खांसी करना शुरू हो जाता है, गले में बार बार उसको खराश होती है और ऐसा महसूस होता है कि जैसे कोई चीज़ यहाँ पर गले में उसके फंस गई है या अटक गई है, जैसे कोई निवाला रोटी का या कोई ऐसी गहरी सख्त चीज़ गले में अड़ गई है जिससे वो बार बार निकालने के लिए खांसी करता है। और खुराक खाने से या पानी पीने के बाद उसको खांसी ज़्यादा आती है और सीढ़ियाँ चढ़ने से सांस ज़्यादा फूल जाता है और वो सांस लेने के लिए थोड़ा इंतज़ार करता है और फिर बाकी सीढ़ियाँ चढ़ता है। तो ऐसे में भी ये जो है ये जो कंडीशंस हैं खांसी की, इसमें कल्केरिया कार्ब जो है वो 2 से 3 घंटे बाद दोहराने से, ये कल्केरिया कार्ब देने से ये खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। अब चलते हैं ऐसी खांसी की तरफ जिसमें गला बहुत ज़्यादा खुश्क हो जाता है, आवाज़ भारी हो जाती है और मरीज़ को ऐसे महसूस होता है कि गले के अंदर कोई चीज़ रेंग रही है और सीने में भी दुखन होती है और सीना जो है उसमें बलगम की खरखराहट की आवाज़ बाहर तक आ रही होती है। रात के वक्त बहुत ज़्यादा बलगम का इखराज होता है और ऐसे जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं होते, दुबले पतले आदमी होते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो सही तरह से चल भी नहीं सकते सीधे होकर। इस खांसी की वजह से वो थोड़ा झुककर चलने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे में सल्फ़र 30 जो है बहुत ही अच्छी दवाई है। सल्फ़र 30 देने से ये खांसी जो है इस तरह की जो खरखराहट वाली, बलगम की खरखराहट की आवाज़ वाली, ये ठीक हो जाती है। अब चलते हैं ऐसी खांसी जिसमें छाती घुटी हुई मालूम होती है और इस खांसी का जो अटैक है अमूमन रात के आखिरी पहर में या 2-3 बजे 4 बजे के करीब मरीज़ को होता है। खांसी के साथ छाती में दर्द और चुभन भी महसूस होती है। तो ऐसे में काली कार्ब बहुत ही अच्छी दवाई है, इसमें 3x में या 6x में हर 3 से 4 घंटे बाद देने से ये इंशाल्लाह ठीक। अब चलते हैं एक ऐसी मेडिसिन की तरफ जो कि आम तौर पर अक्सर मरीज़ों को हर किस्म की खांसी में यूज़ करवाई जा सकती है और ख़ासकर खुश्क खांसी में, जो सुबह जागने के बाद या बिस्तर से उठने के बाद आपके मरीज़ के हरकत करने की वजह से फौरी खांसी शुरू हो जाती है। रात को जब वो सोता है तो आराम से सोता है, रात को सोते हुए में खांसी नहीं आती, लेकिन जैसे ही सुबह उठ के चलना फिरना शुरू करता है, कोई हरकत करता है, तो उसे खांसी शुरू हो जाती है। इब्तिदा में थोड़ी थोड़ी बलगम का इखराज होता है, लेकिन बाद में खांसी बिल्कुल खुश्क हो जाती है और बलगम बिल्कुल नहीं आता। गर्म कमरे के अंदर दाखिल होने से उसको खांसी ज़्यादा महसूस होती है और जब सो जाए तो खांसी नहीं होती और जब जाग जाए तो गर्म माहौल में भी खांसी बहुत ज़्यादा करता है। तो ऐसे में ब्रायूनिया बहुत ही अच्छी दवाई है, ये भी 3x में या 30 पोटेंसी में देने से
इस कंडीशन में जो मैंने आपको सिम्टम बताए हैं ये फौरी तौर पर ठीक हो जाते हैं। अब चलते हैं बेलाडोना की तरफ। बेलाडोना एक बहुत ही अच्छी दवाई है खांसी के लिए, ख़ासकर खुश्क खांसी जो रात को सोते हुए मरीज़ को हो या सोने ना दे ऐसी खांसी, जिसको सोने के लिए मरीज़ जैसे लेटता है उसको खांसी का अटैक शुरू हो जाता है और खुश्क खांसी होती है। और बाज़ औक़ात तो सोए पड़े मरीज़ को खांसी आ जाती है और वो उठ के बैठ जाता है, फिर सारी रात उसकी जागते हुए गुजर जाती है। सीने में भी उसके दुखन होती है और ये बच्चों में बहुत ज़्यादा देखने में ये खांसी आती है कि बच्चा खांसते वक्त अक्सर सीने की दुखन की वजह से रोना शुरू कर देता है। बच्चे का जो चेहरा है वो गर्म और सुर्ख हो जाता है, ऐसा मालूम होता है कि जैसे उसके गले में कोई चीज़ फंसी हुई, जिसकी वजह से गले में उसको शदीद सरसराहट या बोझ महसूस होता है। गहरा सांस लेने से जो है ज़्यादा मरीज़ को, बच्चे को खांसी आती है और सांस लेने में भी उसको दिक्कत महसूस होती है। तो ऐसे में जो है बेलाडोना 2x में हर 2 से 3 घंटे बाद देने से ये फौरी तौर पर ठीक हो जाती है। तो ये चंद मेडिसिन थी जो कि मौसमी हालात के खांसी के साथ सिम्टम में हम इस्तेमाल करवाते हैं। तो उम्मीद है आपको आज का मालूमाती प्रोग्राम खांसी के बारे में, खुश्क खांसी या बलगमी खांसी या सर्दियों में होने वाली खांसी के बारे में होम्योपैथिक अद्वियात का अच्छा लगा होगा। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर बहुत सारी दुआओं के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम।